Hello friends, this is Rajdeep. Welcome to Learning Insight. In this video, we'll discuss top MCQs for NTA UGC NET JRF Sociolog paper. हम लोग discuss करेंगे analysis के साथ. So let's start. Okay, first, the directive principle of state policy is given under which part of the constitution? So we know that in part 4 of our constitution, the directive principle of state policy was given. So, part 4 of the Constitution of India deals with article 36 to 51, and that contains the directive principle of state policy, that means DPSP. These principles aim at ensuring socio-economic justice to people and establishing India as a welfare state. So, directive principle of state policy jo hai, wo part 4 mein hai. And article कितना है 36 to 51 तक article है and this aim इसका aim main funda क्या था कि ensure करना socio economic justice to the people and establishing India as a welfare state, that means aiming that India is a welfare state under this part 4. Now next question number 2. Okay, so which one of the following is related to community organization? यहाँ पे कौन सा मॉडल है जो कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन के साथ रिलेवेंट है? सो वी नो दैट लोकेलिटी डेवलपमेंट मॉडल, सोशल प्लानिंग मॉडल एंड सोशल एक्शन मॉडल तीनों ही रिलेटेड विद कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन, क्योंकि जैक रूटमैन जो थे वो उन्होंने इंट्रोड्यूस किया था ये थ्री मॉडल्स ऑफ कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन. दीज आर लोकेलिटी डेवलपमेंट मॉडल, सोशल प्लानिंग मॉडल एंड सोशल एक्शन मॉडल. दैट मीन्स ऑल ऑफ द अबव योर आंसर, दैट मीन्स ऑल थ्री आर करेक्ट हियर. नाउ which one of the following is not a part of social casework process? ऐसे कौन सा social casework part casework process का part नहीं है? So we know that treatment is a part of casework process, assessment also, study also. So content analysis जो है वो casework process का part नहीं है, because content analysis जो होता है वो research का approach होता है, it's not a part of casework process. casework process का क्या क्या part होता है? Intake, study, social diagnosis, treatment, termination and then evaluation. So intake, study, diagnosis, treatment, termination and evaluation, these are the process of social casework, but content analysis is not a part of social casework process. Now next question. Okay, Duncan's socio-economic index, okay, measures one of the following. So socio-economic इंडेक्स जो दिया गया था डुनकेन्स के द्वारा वो मेजर्स करता है, क्या मेजर्स करता है? सो मेजर्स करता है आपका ऑक्यूपेशनल एडवांटेजेस, ऑक्यूपेशनल एडवांटेजेस ये मेजर करता है, SEI. तो सोशियो इकोनॉमिक इंडेक्स जो था वो वाइडली यूज एज ए इंडिकेटर, वो बहुत वाइडली यूज किया जाता है एज ए इंडिकेटर ऑफ ऑक्यूपेशनल रैंकिंग. ऑक्यूपेशन रैंकिंग को मेजर्स करने के लिए यूज माना जाता है एक बहुत बड़ा इंडिकेटर्स, एंड इज बेस्ड ऑन एजुकेशन एंड इनकम डाटा फ्रॉम द सेंसस 1950 के जो एजुकेशन एंड इनकम डाटा था उससे ऑक्यूपेशनल रैंकिंग किया गया था. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5. ओके, सो कॉन्सेप्ट्स आर नोन एज, कॉन्सेप्ट को इसका रूप माना जाता है, कंसेप्ट आर नोन एज स्टेप इन सोशल रिसर्च, नो विजुअल एक्सप्लेनेशन, नो स्टेप इन ऑपरेशनलाइजेशन, नो बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ थ्योरी. कंसेप्ट आर नोन एज बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ ब्लॉक्स ऑफ थ्योरी, मींस कंसेप्ट जो है वो बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ थॉट होता है. कंसेप्ट आर डिफाइंड एज एन एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज, ये एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज होता है, जनरल नोशन दैट ऑकर्स इन माइंड, स्पीच और इन thought. The concepts are building block of theory or thoughts, we can say. Now next question, question number 6. Okay, abortive run away means, abortive run away होता है वो naturally क्या होता है, attempt to run away but does not succeed, जो भागने की कोशिश करते but they are not succeed, so इसको बोलते abortive run away. Now next question. Okay, what is social casework is written by?
व्हाट इज सोशल केस वर्क जो है वो किसके द्वारा लिखा गया था. सो वी नो दैट दैट वाज केस वर्क का बारे में बहुत सारा लिखा है वो है मैरी रिचमंड एंड उसका बुक भी था सोशल डायग्नोसिस इन दैट वाज पब्लिश इन 1917. सो हियर व्हाट इज सोशल केस वर्क इज रिटन बाय मैरी रिचमंड. मैरी रिचमंड के द्वारा सोशल केस वर्क क्या है वो लिखा गया था. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द गोल ऑफ सोशल वर्क. सोशल, ये आपको सभी को पता होना चाहिए सोशल वर्क का गोल क्या होता है. रिड्यूस सोशल टेंशन, सम्स एक्सटेंड इट्स राइट बट इट्स नॉट अल्टीमेट गोल ऑफ, ये लक्ष्य नहीं है सोशल वर्क का. प्रमोट सर्विस टू ऑल, ये भी लक्ष्य नहीं होता है. प्रमोट सोशल जस्टिस, हाँ ये होता है सोशल जस्टिस प्रमोट करना ही सोशल वर्क का लक्ष्य होता है. सर्विस टू इलाइट द इलाइट, ये तो नहीं होगा. राइट आंसर है प्रमोट सोशल जस्टिस, ये सोशल वर्क का गोल्स होता है. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, द स्ट्रक्चर ऑफ सोशल एक्शन वॉज प्रपाउंडेड बाई, स्ट्रक्चर ऑफ सोशल एक्शन जो है वो किसके द्वारा प्रपाउंडेड किया गया था. सो दैट वॉज प्रपाउंडेड बाई टालकट पर्सन, टालकट पर्सन के द्वारा प्रपाउंडेड किया था स्ट्रक्चर ऑफ सोशल एक्शन. एंड पर्सन का थ्योरी क्या था, टालकट पर्सन का सोशल एक्शन थ्योरी था. इन सोशियोलॉजी एक्शन थ्योरी जो था इज द थ्योरी ऑफ सोशल एक्शन प्रेजेंटेड बाई अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट और थियोलॉजिस्ट. सो अमेरिकन का जो थियोलॉजिस्ट है वो है टालकट पर्सन. एंड पर्सन एस्टैब्लिश एक्शन थ्योरी टू इंटीग्रेट द स्टडी ऑफ सोशल ऑर्डर विद द स्ट्रक्चरल एंड वॉलंटरिस्टिक एस्पेक्ट्स ऑफ माइक्रो एंड मैक्रो फैक्टर्स. सो टालकट पर्सन जो थे वो सोशल एक्शन थ्योरी का फाउंडर था एंड वो एक अमेरिकन थियोलॉजिस्ट थे. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, ओके, हु इज नॉट द वर्कमैन ऑफ द फॉलोइंग, इनमें से कौन वर्कमैन नहीं है, वर्कमैन नहीं है. सो क्लार्क वी नो दैट इज अ वर्कमैन. ए पर्सन डूइंग मैनुअल लेबर इज ऑल्सो वर्कमैन एंड अनस्किल्ड लेबर इज ऑल्सो एन वर्कमैन. बट the supervisors whose monthly wages exceed 10,000 rupees per month, he or she is not a workman. क्योंकि industrial dispute जो एक था उसके द्वारा बोला गया कि industrial dispute एक जो है वो enacted in the year 1947, ये आप याद रख लेना. तो उनके द्वारा बोला गया कि workman जो है उनको ऐसा define किया गया कि as a employee, जो employee है who have been engaged to do, जिनको engage किया गया था क्या करने के लिए, manual work करने के लिए, skill labor, technical work, but excludes people who are employed in a managerial or administrative capacity. तो workman जो थे वो सभी थे, manual labor भी थे, unskilled भी थे, skill भी थे, technical worker भी थे, but जिन जो managerial और administrative capacity में वो वर्कमैन नहीं है. एंड और दूसरा बोला गया कि एम्प्लॉय इन सुपरवाइजरी कैपेसिटी एंड देयर वेजेस एक्सीड 10,000 पर मंथ दे आर आल्सो नॉट ए वर्कमैन. सो वर्कमैन सभी है बट जो एडमिनिस्ट्रेटिव एंड मैनेजरिकल पोस्ट में है कैपेसिटी में वो वर्कमैन नहीं है. एंड जिनका सैलरी 10,000 एक्सीड कर रहा है पर मंथ वो भी वर्कमैन नहीं है इस पर इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947. So this is all about for today. And if you like the way I'm delivering the content, then please do like the video, share with your friends, like comments also. And please subscribe the channel if you have not done yet. Thank you. Thanks for watching.